जी अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग। जैसा कि देख रहे हैं आप हमारा चैनल और अस्सलाम वालेकुम। शुरू करते हैं जी अल्लाह के बबरकत नाम से, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। और ये देखें जी माशाल्लाह, बकरे तो आपको दिखाए थे, एक बार फिर दिखा देते हैं। ये देखें जी, ये ब्लैक ही आ गया हमारा और ये ब्राउन ही आ गया और बैठ के खा रहे हैं बेहतरीन। और ये शामू आ गया हमारे। ये देखें गर्मियों में धूप सेक रही है। असल में ये देखें ना, केजीज ठंडे रखे माशाल्लाह, ठंडे। आप भी अपने केजी ठंडे रखा करें, ये देखें ठंडे केजी। और ये देखें जी माशाल्लाह, और ये देखें जी इसने अंडा भी दिया है। वाइट शामू के अंडे शुरू हैं और इंशाल्लाह जल्दी चिक्स भी आपको इसके मिल जाएंगे। और ये देखें जी माशाल्लाह माशाल्लाह, ये चेक करें कबूतर के बच्चे माशाल्लाह बड़े हो रहे हैं और मज़ीद अंडे भी दे रहे हैं दूसरे। और आपको शामू के चिक्स भी दिखाते हैं जनाब, क्या क्या प्रोग्रेस है इनकी। ये देखें, हालांकि कल मैंने रील लगाई थी। और ये चेक करें जी माशाल्लाह, फुल गर्मी है, टेम्परेचर 47 डिग्री के प्लस है। और ये देखें अब चल के मुँह खुल रहे हैं इनके। और ये अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, ये देखें जी माशाल्लाह। ये मैंने कहा चेक करा दूं आपको और इनकी डब्बी शब्बी ठीक कर दूं, इनको दाना शाना डाल दूं। ये देखें जी, ये चेक करें जी, क्वालिटी चेक करें जी, ये चेक करें। ये हमारे 4 पीस हैं इधर। और ये देखें जी शामू का इधर घूम रहा है भाई। इनको डाल देते हैं थोड़ी सी शीड ताकि ये अपना मनोरंजन कर सकें। क्यों भाई, दाना डाल दें आपको? ले जी दाना खाएं जी, खाएं जी खाएं। माशाल्लाह जी माशाल्लाह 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 कहें जी सारे। बहुत ही आउट क्लास की, बहुत अच्छी क्वालिटी तैयार हो रही है अल्हम्दुलिल्लाह। और ये देखें जी, ये चेक करें शामू का मुर्गा हमारा कहाँ फिर रहा है। तो ये जी सूरत हाल है। ये देखें, अब इसको गर्मी भी लग रही है, सर्दी भी लग रही है, ये मिक्स माहौल बनाया हुआ इसने। और ये चेक करें, ये देखें अंदर ठंडा रखने की कोशिश की है हमने कि इनको मजीद कम से कम जितनी हम ठंड दे सकते हैं उतनी ठंडक दे सकें और अपने परिंदों को अच्छे माहौल में रख सकें। तो ये सारी सूरत हाल है जी यहाँ की भी। ये देखें आप, और ये देखें यहाँ पे भी काफ़ी अंडे दिए हुए हैं कबूतरों ने। और तोते हमने जी काफ़ी कम कर दिए हैं। मेरा इरादा है कि कबूतर भी जो है ना घुमा दूँ मैं, ताकि हम जो है अपने प्रॉपर शामू वगैरह प्रॉपर कर सकें। अब इसकी सफाई करानी है जी, सफाई हो जाएगी तो ऊपर भी सारे चिक्स वगैरह आ जाएंगे। ये देखें, अब ये लकड़ी का बूरा पड़ा हुआ है, ये ठीक नहीं है परिंदों के लिए। गर्मियों में ये बहुत नुकसान देता है, सर्दियों में बहुत फ़ायदा देता है। तो इसको हटा के यहाँ तो चावलों का छिलका डालेंगे, यहाँ मट्टी डालेंगे इसमें और फिर अपने बर्ड्स जो है ना ऊपर छोड़ेंगे। तो ये जी सारी सूरत हाल थी यहाँ की आज की। तो मैंने कहा जी आप लोगों को बताते चलें। तो आप लोगों को बताएं कि क्या करना चाहिए, इसमें चावलों को छिलका डालें या फिर हम मट्टी डाल दें। ये देखें जी, ये देखें, अब नीचे तो मट्टी डाली हुई है हमने, तो ऊपर आप लोगों ने हमें बताना है कि क्या चीज़ सही रहेगी, हम वही डाल देंगे जो हमारे बर्ड्स के लिए ठीक रहेगा। तो आप लोग जैसा कहेंगे तो आप लोगों की बात पे अमल किया जाएगा। और ये देखें जी ब्राउन, हाँ जी खाया जा रहा है, फिर खा लो, चलो खा लो। हाँ भाई सारा रगड़ दिया, शाबाश, वेरी गुड। बकरे माशाल्लाह बहुत अच्छे हैं, घर के पले हुए हैं, जो देते हैं खा लेते हैं, नखरा खरा नहीं करते। आप भी नखरा ना किया करें, लाइक सब्सक्राइब कर दिया करें, शेयर कर दिया करें और चैनल को सब्सक्राइब लाजमी किया करें और दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़ जी, अल्लाह हाफ़िज़।